बहुत हर्ट होता है ना उस वक्त जब वो इंसान आपको कहे कि आज के बाद कॉल मत करना, जो कभी कॉल ना करने पर गुस्सा हो जाया करता था। हाँ, मुझे पता है कि तुम कॉल नहीं करोगे, पर पता नहीं क्या सोचकर मैंने आज तक अपना नंबर नहीं बदला। और वक्त के साथ कितना बदल जाते हैं लोग। पहले दिन गुजर जाता था पर बातें खत्म नहीं होती थी, लेकिन अब दिन गुजर जाता है पर बातें शुरू तक नहीं होती। झूठी थी कसमें तेरी, झूठे थे